विश्व ट्वेंटी फोर न्यूज हरपल आपके साथ नमस्कार आपण पाहता विश्व ट्वेंटी फोर न्यूज वाहतूक संघटना के रियाज भाई सैयद ने दिया जिल्हा अधिकारी को निवेदन आज ऑल इंडिया मजलिस इत्यादि मुस्लिम वाहतूक संघटना व आर पी आई वाहतूक माननीय जिल्हाधिकारी साहेबांना एक निवेदन देण्यात आलं ज्याचा विषय होतं सोलापुरात जे आता सध्या चालू असलेली जे चेकिंग आहे वाहतूक शाखेकडे कडून व आर जी ओकडून ज्या अनुषंगाने चालकांना अठरा पर्यंत दंड दंड वसूल करण्यात येत आहे तर असले अन्यायकारक जे दंड वसुली आहे त्याबाबत आम्ही माननीय आयुक्त स पोलीस आयुक्त साहेबांना आणि माननीय जिल्हाधिकारी साहेबांना निवेदन दिलेले आहे की असली अन्यायकारक कारवाई तुम्ही थांबवून इथं फक्त जे शिस्तचित आपण आव्हान केलेले आहे की के रिक्षाचालक हे ड्रेसमध्ये असायला पाहिजे आणि त्यांच्याकडे लायसन बॅज बिला असायला पाहिजे तुम्ही त्याची चौकशी करा व जे रिक्षाचे परमिट इन्शुरन्स पासिंग जे आहे त्याचे दंड तुम्ही आता सध्या स्थिती रिक्षाचालकांची तशी नाही की ते पूर्ण आठ खर्च उच उस, उचलू शकेल त्यामुळे आम्ही पूर्ण वाहतूक संघटनेने एक निवेदन दिलं आहे की आम्हाला तीन महिन्याची मुदत द्या आणि तीन महिन्यात आम्ही बाकीचे पेपर जे पेपरवर्क आहेत ते कंप्लीट करून आम्ही रस्त्यावर हे करू सध्या ते जे कारवाई आहे ते इथंच थांबावे अशी आम्ही कडकडीची विनंती केलेली आहे जय हिंद जय महाराष्ट्र आज ऑल इंडिया मजदि इतिहादल मुस्लिम वाहतुक संघटना और आज आर सी संगठन के संगठना से माननीय जिला अधिकारी को एक निवेदन दिया गया जिसका विषय था जो रिक्शा चालकों को दंडात्मक कार्रवाई चालू है वो तो दंडात्मक कार्रवाई में थोड़ी सी शिथिलता मिले थोड़ी सी कार्रवाई को ए, स्थगित किया जाए इसलिए हमने निवेदन दिया क्योंकि आज के जो हालात है पिछले दो साल से कोविड की वजह से रिक्शा चालकों की हालत बहुत ही खस्ता हो चुकी है जिसकी वजह से आज तक भी एस बंद है रेलवे बंद है शादियों के लिए पाबंदी है जिसकी वजह से रिक्शा चालक का पूरा व्यवसाय ठप हो चुका है तो कहीं ना कहीं रिक्शा चालक बहुत खस्ता हालत में चल रहे हैं जिनको जिसकी वजह से वो अपने जो रिक्शा के डॉक्यूमेंट्स होते हैं जैसे कि इंश्योरेंस परमिट और पासिंग जो होती है फिटनेस ये चीज़ें वो आर से जो खर्चा बहुत ज़्यादा होने की वजह से वो मुकम्मल नहीं कर पा रहे हैं तो हमने निवेदन दिया है कि ये चीज़ों को हम रेगुलर करने के लिए और इनके पासिंग फिटनेस करने के लिए कहीं ना कहीं महाराष्ट्र सरकार और पुलिस आयुक्त की तरफ से थोड़ी सी शिथिलता मिले तीन महीनों की मदद मिले जिसकी वजह से हम हमारे डॉक्यूमेंट क्लियर करके या आगे से हमारा जो उदर निर्वहार वो चालू रख सकें हाँ इसके पीछे एक ही मकसद है कि जो आज रिक्शा चालक पकड़ा जाता है तो उसको अठारह हज़ार सोलह हज़ार जो दंड लगता है तो हम चाहते हैं कि आप जो शिस्त की बात कर रहे हैं तो हम रिक्शा चालक सभी रिक्शा चालक गणवेश में और लाइसेंस बैच भी लेकर साथ रहेंगे लेकिन जो आर्थिक जो चीज़ें हम नहीं कर पाते उसके लिए थोड़ी सी मदद मिले यही हम माननीय आयुक्त साहब से और जिलाधिकारी साहब से निवेदन दिया कि इस काम के लिए तीन महीने की हमें मदद मिले और मैं बाकी के रिक्शा चालकों से आह्वान करना चाहता हूँ कि वो भी शिस्त में रहे अपने डॉक्यूमेंट जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर के लिए और जो रिक्शा चालक कहते हैं कि हमारी संगठन है आवाज़ नहीं, आवाज नहीं उठाती है हम आवाज़ उठाने के लिए तैयार हैं लेकिन रिक्शा चालक भी हमारे साथ आने और हमसे जुड़ने के लिए तैयार हो जाए हम एकजुट हो के हमारे ये अन्य कर जो भी कार्रवाई हो रही है उसके खिलाफ़ और जोर में आवाज़ उठाएंगे हमें उम्मीद है कि माननीय जिलाधिकारी मैडम जो हमें आश्वासन दिए कि इस मुहिम को स्थगित करेंगे तो मैं सभी रिक्शा चालकों से उम्मीद करता हूँ कि वो भी अपने डॉक्यूमेंट अच्छे से कंप्लीट करके शिस्त से ड्रेस और लाइसेंस के साथ रिक्शा चलाए जय हिंद जय महाराष्ट्र राज्य महत्वा अपने भागल ताजा बारम्या पहाड़ी आज आम विश्व 24 न्यूज चैनल यूट्यूब वर सब्सक्राइब करा आणि बेल ऐकॉन प्रेस करा